हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग ठीक ही होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्वीट, बहुत ही सॉफ्ट रसमलाई। ऐसी रसमलाई सिर्फ़ और सिर्फ आपने दुकानों में ही खाई होगी, लेकिन आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ कैसे बनाएं घर पर ही स्वीट रसमलाई। आइए देखते हैं मैंने कैसे बनाई। मैंने 1.5 किलो दूध का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो अपनी फैमिली के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आप फुल क्रीम दूध का ही इस्तेमाल करें। और मैंने थोड़ा विनेगर लिया है और धीरे धीरे करके उसमें डाला है ताकि दूध फट जाए, और दूध को लो मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। विनेगर को थोड़ा थोड़ा करके दूध में डालें और उसको चलाते रहें। देखिए, आप देख सकते हैं कि दूध फट चुका है, लेकिन अभी हमें इसे और फाड़ना है। देखिए, चलाते रहें और जब तक आपका ये हरा हरा पानी ऊपर ना दिखने लगे, जब तक गैस की फ्लेम को ऑफ ना करें। अब हमें दूध छान लेना है। आप देख सकते हैं मैंने इसमें से सारा पानी निकाल दिया है। अब आप दूसरी तरफ थोड़ा दूध लेकर गर्म करने रख दें और अपने टेस्ट के अनुसार उसमें मीठा डालें। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा मीठा डाल सकते हैं। और दूसरी तरफ गर्म पानी रख दें ताकि वो चाशनी के लिए काम आ सके, और दूध को भी चलाते रहें। दूध को अच्छी तरह चलाएं और यहाँ जो हमारा फटा हुआ दूध है उसको अच्छी तरह हाथों से मस लें। इसके जो दाने हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाने चाहिए और ये जो दूध है ये अच्छी तरह सॉफ्ट बन जाए। इसके जो ये छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं, ये दाने बिल्कुल ख़त्म हो जाने चाहिए और बिल्कुल स्मूथ हो जाना चाहिए। इसको अच्छी तरह अपनी हथेली से मसलते रहें। आप देख सकते हैं कि कितना स्मूथ और सॉफ्ट होता जा रहा है। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, थोड़ा ही टाइम लगेगा, लेकिन आप कोशिश करें कि इसको अच्छी तरह मसलें ताकि ये देखिए कितना सॉफ्ट हो चुका है। इसी तरीके से हम और इसको करेंगे। मैं ये आपको बार बार इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आप देख लें। अगर हम ये ठीक नहीं करते तो आपकी बॉल्स ख़राब बनती हैं। ये देखिए, मैं आपको बना के दिखाती हूँ। इसको गोल गोल हथेली से घुमाते जाएं और इसमें देखिए कि इसमें क्रैक्स तो नहीं आ रहे हैं। अगर आपको लगे कि इसमें क्रैक्स आ रहे हैं तो आप दोबारा से हथेली से इसको अच्छी तरह मसलें और इसकी बॉल्स बनाएं। ये देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी राउंड शेप में बनी है। अब मैंने सारी बना के रख ली है और जो चाशनी हमने बनाई थी उसमें हम धीरे धीरे करके इसको डालेंगे, और चाशनी कम से कम नहीं तो एक तार जैसी बननी चाहिए। अब हम धीरे धीरे करके इसमें एक एक छोड़ते जाएंगे। याद रखें कि सारी एक के ऊपर एक ना चिपके, अलग अलग हों। हमें इसे चलाना नहीं है, इसको डालकर ऐसे ही ढककर रख दें। हम इसे 5 मिनट बाद खोल कर देखेंगे तो देखिए ये अपनी शेप से डबल हो चुकी है। मैंने यहाँ लिया है पिस्ता और बादाम। मेरे पास अभी यही उपलब्ध थे। अगर आपके पास और भी ड्राई फ्रूट हो तो आप इसमें डाल सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और मैंने यहाँ दूध में केसर का उपयोग करा है। अगर आपके पास केसर ना हो तो आप फूड कलर का भी उपयोग कर सकते हैं। देखिए कितनी प्यारी लग रही है ना, बिल्कुल बाजार जैसी रसमलाई। अब हम इसमें अपने स्पंज ऐड करेंगे। देखिए कितनी प्यारी लग रही है ना। तो आ जाइए, तैयार है हमारी सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी रसमलाई। आप भी ट्राई करें और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच। थैंक्स फॉर वॉचिंग।